مسملوں و محمدلوں و مسلیوں و مسلمہ اما بعد قال اللہ تبارک و تعالی ما كان محمد ابا احد من رجالکم ولكن رسول اللہ و خاتم النبیین و كان اللہ بکل شیء علیما۔ عن ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انا خاتم النبیین لا نبی بعدی۔ رواہ الامام الہمام الترمذی فی جامعہ۔ صدق اللہ العظیم وبلغنا رسوله النبی الامی الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ نماز اچھی، روزہ اچھا، حج اچھا، زکوٰۃ اچھی، مگر باوجود اس کے میں مسلمہ ہو نہیں سکتا، نہ جب تک کٹمروں خواجہ یثرب کی حرمت پر خدا شاہد ہے میرا کامل ایمان ہو نہیں سکتا۔ معزز دوستو، آج 17 صفر المظفر سن 1446 ہجری بمطابق 23 اگست 2024 یوم تشکر، یوم عقیدہ ختم نبوت، یوم فتح ختم نبوت کے حوالے سے آج پورے پاکستان میں ہر ممبر سے یہی آواز اٹھ رہی ہے۔ بلا تفریق مسالک ہر مسجد کے ہر خطیب نے آج ختم نبوت پر ملک میں بات کرنی ہے۔ اس کی وجہ، ملک میں 6.5 ماہ سے جو عقیدہ ختم نبوت کے بارے میں عدالتی فیصلے کی غلطیاں تھیں اور عدالتی فیصلے کے اندر جو کنفیوژن پیدا کی جا رہی تھی، اس کا خاتمہ ہوا ہے، اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہوا۔ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت للعالمینی کے صدقے ہوا، اور میری ماؤں بہنوں کی آہوں سسکیوں کے صدقے ہوا، مسلمانان عالم کی دعاؤں کے صدقے ہوا، رب نے رحمت فرمائی۔ اور وہ غلط فیصلہ جس جگہ سے صادر ہوا تھا، جس عدالت سے صادر ہوا تھا، جن لوگوں سے صادر ہوا تھا، انہوں نے اسی عدالت میں، اسی کٹہرے میں، اسی جگہ اپنی غلطی کو تسلیم کیا اور غلط باتیں وہاں سے نکال دیں۔ اس پر ہم جتنا اللہ کا شکر ادا کریں اتنا کم ہے۔ اصل شکر اللہ کا بنتا ہے، بڑی طاقت اللہ جل شانہ کی ہے اور اللہ تمام طاقتوں کے مالک ہیں۔ رب جسے چاہے عزتوں سے نوازے، جسے چاہے ذلیل و خوار کر دے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا محافظ اللہ جل شانہ ہی ہے، کیونکہ فرمایا یا ایو النبی حسبک اللہ، اے نبی آپ کے لیے اللہ ہی حفاظت پہ کافی ہے۔ تو رسالت مآب علیہ الصلوۃ والسلام کو رب کریم نے ایسے نہیں رکھا، ختم نبوت کا تاج دیا ہے، تو ختم نبوت کے تاج کی حفاظت بھی رب کریم نے کرنی ہے۔ میں گزشتہ 6.5 ماہ سے، 6 فروری 2024 سے، جس دن سے یہ فیصلہ آیا، اس دن سے اس ممبر سے لے کر ملک کے ہر چوک اور چوراہے پر، جہاں بھی مجھے گفتگو کا موقع ملا ہے، ہر میڈیا ٹاک پہ، جس چینل پر مجھے گفتگو کا موقع ملا ہے، یا پریس کانفرنس میں جہاں پر صحافیوں سے گفتگو کا، پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، سوشل میڈیا، جس جگہ ہمیں موقع ملا ہے، ہم نے کھل کے اس فیصلے کو مسترد کیا، جوتی کے نوک پہ رکھا، اس پہ تنقید کی، اور چیف جسٹس کے اس فیصلے کو ہم نے 100% کریٹیسائز کر کے بتایا کہ ہم یہ فیصلہ تسلیم نہیں کرتے۔ اور اس کے بارے میں جتنی باتیں میں نے کی تھی، میں ایک ایک بات پہ آج تک قائم ہوں، کیونکہ ہماری محبت رسول اللہ سے ہے۔ ہم نے کسی کی ذات کی وجہ سے معاملہ نہیں دیکھا، نہ ہمیں کسی کی ذات سے نفرت اور محبت کی بات ہے، یہاں ذات مصطفیٰ کی بات ہے۔ میں یہاں کہا کرتا تھا، آج بھی کہتا ہوں، کہ ہم سب کو مانتے ہیں مگر مصطفیٰ کے بعد۔ چیف جسٹس نے اپنی غلطی مانی تو کل تک ہم جس وجہ سے مخالفت کر رہے تھے وجہ ختم ہو گئی، تو پھر ہم عزت بھی کریں گے، فیصلے کا احترام بھی کریں گے، اور اس مسئلے کو خراج تحسین بھی کھلے لفظوں سے پیش کریں گے، کیونکہ میرا کوئی ذاتی مسئلہ کس سے نہیں ہے، ہمارا کوئی ذاتی انا کا مسئلہ نہیں ہے، ہمارا مسئلہ مصطفیٰ کی ذات کی بات تھی، مصطفیٰ کی ختم نبوت کی بات تھی، اسے تسلیم کر لیا گیا ہے، مان لیا گیا ہے، غلطی کو درست کر لیا گیا ہے۔ تو اصولی بات یہ ہے
कि हम भी अपने मामले में उसी पोजीशन पे वापस आ जाएं जिस पोजीशन पे हम 6 फरवरी 2024 से पहले थे। कल मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरजमीन से जब मुल्क के लिए रवाना हुआ तो मेरी इस फैसले पर 100% नज़र थी, क्योंकि उस वक़्त वहाँ पर बरेलवी, देवबंदी, आले हदीस, तमाम पाकिस्तान में जितने मकातब फ़िक्र हैं और इस्लाम के नाम लेवा हैं सबकी वहाँ हाज़िरी मौजूद थी और सबकी एक आवाज़ थी कि चीफ जस्टिस साहब, आपसे गलती हुई है, इस गलती को दुरुस्त भी आपने करना है। और मुसलमानान आलम और मुसलमानान पाकिस्तान का पारा ज़रूर हाई हुआ है और होना चाहिए भी था कि रिसालत माबलाम की ज़ात अकदस हमारे लिए रेड लाइन है, इसको क्रॉस करना मुसलमान जान दे सकता है, आल औलाद ज़बह करा सकता है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त और नामूस पर कोई सौदाबाजी नहीं कर सकता। तो कल एक दफ़ा फिर अदालत के अंदर इस्लाम सुरखरू हुआ, ख़त्म नबुव्वत सरखरू हुई और मिल्लत कादियानियत पर एक दफ़ा फिर 4 हर्फ पड़े, जैसे आज से तकरीबन 50 साल पहले 7 सितंबर 1974 को कादियानी जलील और खवार हुए थे और मुल्क से जलील होकर निकले, जिसे कहते हैं बड़े बेआबरू होकर तेरे कूचे से हम निकले। कल 22 अगस्त 2024 को एक मरतबा वही मंजर मुसलमानाने पाकिस्तान ने स्क्रीन पर अपनी आंखों से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में देखा है। वहाँ पर शेखुल इस्लाम मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी दामत बरकातुहुम और बाकी हमारे मसालिक के तमाम जुमला उलमाए कराम के नुमाइंदगान सारे मौजूद थे। तो वहाँ पर ये बात कहने में मुझे कोई आर नहीं है बल्कि खुशी है और सर अल्लाह के दरबार में सजदे शुक्र करते हुए मैं जुमला कहता हूँ, वहाँ पर हमारे डेरा इस्माइल ख़ान की एक मरतबा फिर नुमाइंदगी थी, कायद मिल्लत इस्लामिया हज़रत मौला फजलुर रहमान की शक्ल में मुफ्ती महमूद बोल रहा था। कल मुफ्ती महमूद ने कौमी असम्बली में कादियानियों की आंखों में आंखें डालकर ख़त्म नबुव्वत का तहफ़्फ़ुज़ किया था, तो उनका ताल्लुक भी हमारी इस धरती डेरा इस्माइल ख़ान से था। आज अगर अदालत में ख़त्म नबुव्वत के मामले में उनकी औलाद फातेह बनी है तो उनका ताल्लुक भी डेरा इस्माइल ख़ान से है। डी ए ख़ान के गयूरों, डी ए ख़ान शहर के वासियों, मुबारकबाद के मुस्तहिक हो। खुदा की कसम एक मरतबा सर फ़ख्र से बुलंद हो जाता है, सजदे शुक्र पे आते हैं, हमें अपने वोट और सपोर्ट पर खुशी होने लगती है, अपने इंतखाब पर खुशी होने लगती है। कल जब मगरब के वक्त मैंने फ़ैसला सुना, मैं उस वक्त मोटरवे पे था और जैसे मैं एयरपोर्ट पहुंचा मैं जलसे में जाने लगा था, अल्लाह की कसम खुद ब खुद सर सजदे में झुक गए। मैंने पहले सजदे शुक्र अदा किया, मैंने कहा अल्लाह ये हमारी ताकतें नहीं थी, ये हमारी बातें नहीं हैं, इस पर तेरा खालकी वाला मामला चला है, तेरी कुदरतों के मामला चले, तूने जिससे काम लेना था लिया। कल अदालत आलिया के कटहरे में जब हज़रत मौला फजल रहमान रोस्टम पे आए तो चीफ जस्टिस को कहा कि मेरी 27 साल उम्र थी, मैं अपने वालिद के बाद इस मैदान में आया हूँ, आज फिगर तब्दील हुआ है, मेरी उम्र 72 साल है और ज़िंदगी में पहली मरतबा किसी अदालत में पेश हुआ हूँ, आज तक किसी अदालत में पेश नहीं हुआ और पहली मरतबा पेश हुआ हूँ और रिसालत माब की ख़त्म नबूवत का वकील बन के पेश हुआ। कितनी बड़ी सआदत की बात, लोग अदालतें जाते हैं मुजरम और मुलज़िम की हैसियत से जाते हैं, लोग अदालतें जाते हैं उन पर करप्शन के, झूठ के, खुर्द बुर्द के इल्ज़ाम मौजूद होते हैं। डी आई ख़ान की क़्यादत आपके और मेरे कायद मुसलमानान आलम के रईस अगर गए हैं तो रिसालत माब की ख़त्म नबूवत का पहरा देते हुए, ये रुतबा बुलंद मिला जिसको भी मिल गया, हर मुद्दई के वास्ते दारो रसन कहाँ। ये अल्लाह जल्ला शानों ने एक मरतबा फिर करम फरमाया और मैंने रात भी अलफता ग्राउंड फैसलाबाद के खुले जलसों में कहा, मैंने कहा कि कादियानियों आपको आपके मुरबियों ने और आपके मौलवियों ने धोखा दिया है इस्लाम के नाम पर, कोई मिर्ज़ा कादियानी नबी नहीं है, कोई हुजूर के बाद नबुव्वत जारी नहीं है, कोई रिसालत में आपके बाद वही का सिलसिला जारी नहीं है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं और क़यामत तक के नबी हैं। कादियानियों तुम दामन रहमत मुस्तफ़ा से वाबस्ता हो जाओ, हम तुम्हें अपना भाई समझ के गले से लगा लेंगे, हमें तुम्हारे साथ कोई ज़ाती मसला नहीं है, आपको और हमारा कोई अना का प्रॉब्लम नहीं है, आपके और हमारे कोई कारोबारी लेन देन और खुर्द बुर्द का मामला नहीं है,
वजह मुस्तफ़ा की ख़त्म नबूवत के तहफ़ की बात है। मुझे हज़रत अमीर शरीयत सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की कब्र पे जाकर एक मरतबा अकीदे ख़त्म नबूवत जिंदाबाद के नारा लगाने को राजी कर रहा था कि जिस शख्स ने सिंध और हिंद में रेल और जेल में अपनी ज़िंदगी को वक्फ़ किया था, खुदा की कसम आज उसकी रूह खुश हो रही हो। ये बहुत बड़ा तारीखी फैसला हुआ। आवाम को अभी तक मालूम नहीं है कि इस फैसले की अहमियत कितनी है, कितना दुनिया कुफर इस पर जोर लगा चुकी थी। मैं आपको एक जुमला समझाने के लिए कहता हूँ, शायद आप कभी सुप्रीम कोर्ट न गए हों, अल्लाह ले भी ना जाए ऐसी जगहों के अंदर, लेकिन वहाँ पर आम बंदा जाता है ना, उसकी जेब की तलाशी ली जाती है। कोई मोबाइल, कोई इंटरनेट, कोई सोशल मीडिया, कोई चीज़ आप नहीं ले जा सकते वहाँ। लेकिन जिस वक्त ये कादियानियों के लिए फैसला आ रहा था 6 फरवरी को, यूरोपी मुल्कों के सफीर अपने मोबाइल और इंटरनेट और अपने लैपटॉप लेकर चीफ जस्टिस के सामने बैठे हैं और लाइव कवरेज चल रही है। क्यों? मसला पाकिस्तान का है, मामला हमारे मुल्क का है। चीफ जस्टिस किसी जमानत दे न दे, अदालत कोई केस जैसे सुने, रोजाना की नॉर्मली जो है ना क्या कहते हैं हेयरिंग होती रहती है। आज ये सारे यूरोपीय मुल्कों के सफीर यहाँ जमा क्यों हैं, एक एक चीज़ को सुन क्यों रहे हैं, एक एक लाइव कवरेज क्यों जा रही है? तो इसके ऊपर मुसलमानों तुम्हारी नज़र शायद कम हो, मिल्लत कुफर इस पर 100% नज़र रखे हुए थे। और कादियानियों ने तो शादमाने बजाए थे कि जी हमें पूरे 50 साल के बाद हमारा हक मिला है। कल मौलाना फजल रहमान साहब ने रोस्टम पे आके चीफ जस्टिस से कहा ना कि चीफ जस्टिस साहब आपको इनके हुकूक़ की पड़ी हुई है ना। कादियानी कहते हैं कि जो कादियानी को नबी नहीं मानता उसकी माँ ने ये बच्चा हराम ज़्यादा पैदा किया है, वो तो उस शख्स को हलाल ही मानने के लिए तैयार नहीं है जो मिर्जा पर जब तक ईमान न लाए। तो चीफ जस्टिस साहब आप भी फैसला फरमा लें अपने बारे में और सारे लोग फैसला फरमा लें कि हम अपनी माओं को क्या समझते हैं, क्या हमारी माओं ने हमारे वालिद से खयानत की थी। ये वो उस शख्स का जुमला है और वो पूरी मिल्लत रसूलुल्लाह की उम्मत को काफिर कह रहा है कादियानी, और हम बैठे हैं उसके लिए रिलीफ के चक्कर में बैठे। तो उसने खुले लफ्ज़ों से माना चीफ जस्टिस से कि अगर हमसे कोई गलती हुई है तो हमारी रहनुमाई की जाए, हम अपनी गलती दुरुस्त करने के लिए तैयार हैं। शेखुल इस्लाम मौलाना मुफ्ती तकी उस्मानी साहब 6000 किलोमीटर दूर बैठे थे इस्तंबुल तुर्किया में, उनकी लाइव वहाँ पर वीडियो लिंक के ज़रिए हाज़िरी हुई। तो चीफ जस्टिस ने कहा कि हम आपको उस्ताद मानते हैं, आप हमसे सीनियर हैं, आप शरिया कोर्ट के चीफ जस्टिस रह चुके हैं, आप रहनुमाई फरमाएं। उनने 3 गलतियों की निशानदेही की कि चीफ जस्टिस साहब आपने असल मसले पर कोई नज़र नहीं रखी, आपने इधर उधर की बातों में वक्त उलझा दिया है। हक तो यह था कि असल मसले में बैठते, किसी मुलजम को जमानत मिलती है मिलती, लेकिन यह मामला क्या डाला आपने, आपने तयशुदा उमूर को दरमियान में उलझा दिया। तो चीफ जस्टिस ने सुना कहा सेक्शन नंबर 7 हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल तौर पर यूँ है। तो मुफ्ती तकी उस्मानी भी कॉन्स्टिट्यूशन को अच्छी तरह जानते हैं, इस्लाम भी जानते हैं, आइन भी जानते हैं। उन्होंने फरमाया चीफ जस्टिस साहब सेक्शन नंबर 7 का मसला यूँ नहीं है, यूँ है। तो चीफ जस्टिस ने माना और फिर कहा कि आप हमें समझाए दें, हम इस पर कोई वजाहती नोट दे देते हैं। तो मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने फरमाया वजाहती नोट से काम नहीं चलेगा, ये पैराग्राफ यहाँ से ख़त्म करने होंगे, हजफ करने होंगे। पैराग्राफ नंबर 42 आपको याद होगा, मैंने यही फैसला खोल के दिखाया था। पैराग्राफ नंबर 42, पैराग्राफ नंबर 7, पैराग्राफ नंबर DG के अंदर जाके आता है ये तीनों। फरमाया कम अज़ कम ये है कि 2 ख़त्म कर दें, तीसरे को बदल दें, वरना तो कादियानियों को आप मुसलमान के स्टेटस देने पर तैयार बैठ गए। और फिर मुफ्ती साहब ने फरमाया मैंने आपको लिख के दिया था ये चीज़, आप नज़र सानी के वक्त उसको देखा होगा। तो सुने, सबसे बड़ी अदालत का सबसे बड़े जज का जवाब सुनो। वो कहते हैं मेरी कोताही है कि मैं आपकी लिखी हुई बात को पढ़ नहीं सका। अल्लाह हो यार, तुम तनख्वाह किस चीज़ की लेते हो, तुम अपने मामलात में सरकारी प्रोटोकॉल किस बुनियाद पर जाया करते हो कि तुम्हें अपनी नौकरी के साथ भी इखलास नहीं है, यहाँ भी तुम्हें नहीं नजर आता। आपने मांगा अहले इस्लाम से कि आप मुझे नोटिस दें, आपने नोटिस किया आप मुझे मौकिफ दें। और मैं आपको जुमला कहूँ, मुख्तलिफ मसलक को नोटिस जारी हुए, बरेलवियों को, देवबंदियों को, आले हदीस को, पता नहीं किस किस को, सबको।
कि पता नहीं कोई इधर उधर का जवाब दे दे, लेकिन रसूलुल्लाह की रहमत लिल आलमीन पे कुर्बान जाए, इस मसले पर सब ने एक होकर जवाब दिया और उसी को भी चीफ जस्टिस नहीं पढ़ सके। ऐ काश के पढ़ लिया जाता तो इस तरह मुल्क में जो धुर्रे धुर्रे हुआ है ना, जो मुसलमानों में इश्तेआल आया है, ये ना होता। तो कहा जी हम अपनी कोताही मानते हैं और हम इस गलती को दुरुस्त कर रहे हैं और फिर इसको बदला। मैं कल से हैरान हूँ, दो चार चेहरे हमारे मीडिया पे बैठने वाले, दो चार चेहरे हमारे जो है ना क्या कहते हैं इस तरह सियासतदानों में भी जो खुल के सामने आ रहे हैं, और वो क्या कह रहे हैं कि मौलवी गए हैं, मौलाना फजलुर रहमान गए और चीफ जस्टिस पे चैम्बर में जाके दबाव डाला और फैसला तब्दील करा लिया है। और तुम्हें कादियानियों की वकालत नजर आ रही है, उनके पैसे बोल रहे हैं, उनकी ट्यूटी बोल रही है। कल उसने कादियानियों के हक में डिसीजन दिया था, तब तो तुम्हारी जबानें गंग थी, तब तो मौलवी मिंबर पे बोल रहा था, पूरा पाकिस्तान चीख रहा था कि खत्म नबूवत के खिलाफ बात हुई है, तब तो तुम्हारी जबानें गंग थी, तब नहीं बोल रहे थे। और जब रिसालत महाब के हक में उसने बात की है और हुजूर के दुश्मनों को वही स्टेटस दिया जो आईन और कानून और इस्लाम का है, इस पर आपको चीमे जबी होने की क्या जरूरत पड़ गई है। बहरहाल खत्म नबूवत पर मुखालफत बड़े बड़ों के नसब को और बड़े बड़े के चेहरों पर नकाब हटा देती है। कल ये सब कुछ सामने आया और मैंने उन सहाफ़ियों को, रात हज़ारों का मजमा था फैसलाबाद अलफतह ग्राउंड में, बिल्कुल आखिर में मैंने गुफ्तगू की है रात, वहाँ तारीख भी तब्दील हो गई, 22 अगस्त से 23 अगस्त हो चुकी थी, तो हम 1 बजे वहाँ से फारे हुए। मैंने कहा ये मीडिया पर बैठ के जिन सहाफ़ियों ने कल कहा था कि जी मौलवी अपनी सियासी कोई गुस्सा और इस तरह की बातें निकाल रहे हैं, चीफ जस्टिस का फैसला दुरुस्त है, हमने आईनी माहिरीन से पूछा, दो चार टाउटों को बुला के जो तुमने प्रोग्राम्स किए थे, अब वो कहाँ गए प्रोग्राम, अब कहाँ गई तुम्हारी लॉजिक। वही अदालत है, वही बंदा है, वही चैम्बर है, वही सुप्रीम कोर्ट है, वो अपनी गलती खुले लफ्जों में मान रहे हैं कि हमने उलमा का दिया हुआ मौकिफ नहीं पढ़ा था। हम कल भी कह रहे थे, हम आज भी कह रहे हैं, हमने कल भी उसे गलत कहा था, हम आज भी गलत कहते हैं। ये चीफ जस्टिस ने कोई हम पे एहसान नहीं किया, इसने अपनी कब्र अपनी आखरत दुरुस्त की है, अपने चैम्बर के हक में बख्शिश के लिए कोई कदम उठाया है। अल्लाह अपने नबी के बारे में बड़ा गयूर है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नबी के बारे में गैरतमंद है, इस मामले में कोई इस तरह नहीं है कि जो नबी पर इस तरह हो जाए और रब्बे करीम छोड़ दें। ये इनकी कब्र पर जूतियाँ बरसनी थी, इनकी मौत के बाद इन पर लान तान होनी थी, कब्र का अंजाम फरिश्तों के हाथ तो जो होना था होना था, दुनिया में भी इनकी जो है ना जो धुलाई होनी थी वो याद रखते, और जो हो रही थी आपने कोई मुल्क पे एहसान नहीं किया, आपने अपनी गलती को दुरुस्त किया। हम फराख दिली से आपकी गलती दुरुस्त करने पर आपको खराज तहसीन पेश करते हैं कि अच्छा किया आपने अपनी ड्यूटी सर अंजाम दी। और ये हमारे माशाल्लाह पूरे मुसलमानों के मुखलस होने की निशानी है कि हमने आपसे कोई ज़ाती पंगा नहीं लिया, ना हमने आपसे कोई ज़ाती मामलात की अना की बात की है। रसूलुल्लाह की ग़ुलामी आप कर लें, हम खुदा की कसम आपकी जूतियों में बैठने के लिए तैयार हैं यार। तो ये कल की हेरिंग थी जिस पर मिल्लत कुफर भी चीख रही है और उनके टाउट भी चीख रहे हैं। और इस मसले पर अगर मैं ये न कहूँ तो शायद इंसाफ ना हो कि इस मसले पर कल पूरे पाकिस्तान में तमाम सियासी जमातें, तमाम मजहबी जमातें, चाहे वो हुकूमत में हो या अपोजिशन में हो, सब एक थे, एक पेज पे थे, यकजहती थी, चाहे मेरी किसी सियासी जमात से क्या मुखालफत क्यों ना हो, लेकिन इस मसले पर मैं सबकी यकजहती को, इत्तेहाद को, इत्तेफाक को खराज तहसीन पेश करता हूँ। अगर इस तरह रहा ना, यकीन माने जो फिरका वारियत का जिन है ये सब कुछ ख़त्म हो जाएगी। रिसालत महाब की खत्म नबूवत वो नुक्ता है जिसे हम नुक्ता इत्तेहाद कह सकते हैं, जिस पर एक हुआ जा सकता है, चाहे मुसलमान जितना गुनाहगार क्यों ना हो, अपने नबी का गद्दार नहीं होता, अपने नबी से उसकी गद्दारी नहीं है, चाहे उसकी जितनी गुनाहगारी क्यों ना हो, चाहे उसमें जितनी गलतियां क्यों ना हो, वो रिसालत महाब अलैहिस्सलाम पे अपनी जान कुर्बान करना सबसे बड़ा फरीजा समझते हैं। आपको पता है गाजी इल्मुद्दीन ने जब वो बेईमान था राजपाल गुस्ताख रसूल, उसको वासिल जहन्नम किया था ना, तो गाजी इल्मुद्दीन का केस किसने लड़ा था, बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिना ने लड़ा था। एक मौके पे वकीलाना टिप पर एक बात आई तो कहा कि अगर गाजी साहब आप यूं कह दें कि मैं उस वक्त होश में नहीं था
तो आपको आसानी से फांसी के फंदे पर बचाया जा सकता है। उसने आंखें खोली और कहा, हजरत यही एक मौका था जब मैं होश में था, यही एक ही मौका था जब मैंने होश व हवास से ख़त्म नबूवत का दिफा किया। मैं कैसे कह दूँ इस मसले पे कि मैं होश में नहीं था। मैं होश और हवास सलामती के साथ इस शख्स के सामने गया, और आपके इलम में होगा 1929 में जब गाजी अल-मुद्दीन का जनाजा उठा और उसको कब्र में उतारा जा रहा था, तो कब्र में उतारने वाले में कौन शामिल थे? शायर मशरक अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह शामिल। मुकाबलात का काम करता था गाजी अल-मुद्दीन का अब्बा, जिसे हम कहते हैं दरखान मजदूर, मिस्त्री था, चुनाई का काम करता था घरों का। तो अल्लामा इकबाल ने कहा था, असी तकदे रह गए, दरखाना दा मुंडा बाजी ले गया। वो कहना चाह रहे थे काम तो हम जैसा होगा था। छे जितना भी मुसलमान गया गुजरा हो ना, खत्म नबूवत पर, रिसालत माब की नाबूस पर किसी किस्म की कोई कंप्रोमाइज नहीं। वो एक बादशाह ने एक सहाबी के लिए तेल का कड़ा गरम कराया ना कि जो तू खत्म नबूवत को छोड़ दे, वरना इसमें तुम्हें ऐसे तल दिया जाएगा जैसे गोश्त की बोटी को तला जाता है, भून दिया जाएगा। तो रोने लगे, इसने कहा डर गया, वापस लाओ। क्यों रोए? उसने कहा इसीलिए नहीं रोया कि तू मुझे जला देगा, मार देगा, मौत से नहीं रोया, मुझे मौत का खौफ नहीं है, मुझे तो एक बात सता रही है कि हबीब आज तुझे रसूलुल्लाह पर जान कुर्बान करने का मौका मिला है, लेकिन तेरे पास कुर्बान करने के लिए एक ही जान है। ऐ काश हज़ार जानें होती, मैं आका इनामदार के कदमों पर वार देता। तो मैं तो इसलिए रो रहा हूँ, इसलिए थोड़ी रो रहा हूँ कि तुम समझो मुझे मौत का खौफ है। आप मक्का मुकरमा जाए ना, वहाँ तनईम है, तनईम में मस्जिद खुबैब इब्ने अदी है, जहाँ से हम एहराम बांधते हैं, मस्जिद आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, वहाँ से जब उम्र का आहले मक्का एहराम बांधते हैं, उसके साथ मस्जिद खुबैब इब्ने अदी है। ये कौन सी मस्जिद है? ये वो है जहाँ पर सबसे पहले इस्लाम में काफरों ने एक सहाबी रसूल को फांसी के फंदे पर लटकाया था, और उनको लोहे की कंघियों से कंघी की थी ताकि इसकी जान के लोथड़े निकले पाए। और उस वक्त उसे कहा था, सिर्फ इतना कहो ना कि यहाँ मेरी जगह हुजूर होते हम तुम्हें छोड़ देंगे, सिर्फ इतना कहो। उसने कहा, जालिमों मैं तो यूं भी नहीं कह सकता कि मैं बिस्तर में आराम कर रहा हूँ और रसूलुल्लाह के कदमों में कोई कांटा चुभे। आज बुखारी शरीफ में उनके अल्फाज मौजूद हैं हदीस के अंदर, फलस्त उबाली हीन उक्तलु मुस्लिमा अला अय शक्किन कान फिल्लाह मसरई वज़ालिक फी ज़ाति इलाहिम व इन यशा युबारिक अला औसाल शिल्व मुमज़ई। का मेरी जान को मार रहे हो, मेरे खून का एक एक कतरा रिसालत माब की, तौहीद की, हुजूर की नबुव्वत के तहफ्फुज़ करने का नारा मारते हुए निकलेगा। ये उसकी बात थी। मेरे दोस्तों, आज उनका नाम भी जिंदा नहीं है दुनिया में, लेकिन खुबैब इब्ने अदी को दुनिया या इस्लाम रोज़ाना की बुनियाद पर सलाम अकीदत पेश कर रही है। हमें दामन मुस्तफ़ा से जोड़ना चाहिए। बहरहाल 50 साल पूरे होने को हैं, जिस तरह 50 साल पहले पूरी मिल्लत इस्लामिया ने इकट्ठे होकर खत्म नबुव्वत के मामले में किरदार अदा किया था, मैं अपने बड़ों से सुनता भी था कि 7 सितंबर 1974 को तमाम मुसलमानान उम्मत एक थे, और जनाब ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, अल्लाह उसकी मगफ़रत फरमाए, उसने खत्म नबुव्वत की तस्लीम किया और कानून का हिस्सा बना दिया। हम सुनते थे 1974, हमने देखा नहीं है। फिर उसके बाद 1984 आया, जब ज़िया के दौर में हज़रत ख्वाजा ख्वाजगान हज़रत ख्वाजा खान मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह ने सदारती आर्डीनेंस पास करवाया और कादियानियों के लिए इम्तनाए कादियानियत आर्डीनेंस जारी हुआ। ये भी 1984 का, हमने सुना है, हमने देखा नहीं। अल्लाह की कसम, कल हमने अकीदे खत्म नबूवत को जीतते देखा, कल के दिन के तो हम गवाह हैं यार। कल तो हमने अपनी आंखों से अपने अकाबर की तारीख दोहराई जाने को देखा। वो अदालत जिनका गुरूर आसमानों पे बोल रहा था, जो न पहले फैसले में अपनी गलती मान रहे थे, न नजरसानी में अपनी गलती मान रहे थे, रब्बे करीम ने रहमत फरमाई और रहमतुल आलमीनी के रहमतुल आलमीनी काम आए। और एक मरतबा फिर लिए खान के गयूरो, तुम्हारा इंतखाब मौलाना फजलुर रहमान पे जीता कि उसके ज़रिए अल्लाह ताला ने काम कराया। कहाँ है वो ज़बानें, कहाँ है वो लोग,
जो इन पर बोलते हुए कहते थे ये है और वो है, कहाँ है दीन की खिदमत? खुदा की कसम ये एक दीनी खिदमत वो है, अगर पूरी ज़िंदगी में और कोई नेकियाँ ना हो तो ये अव्वलन बख्शिश के लिए काफ़ी है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के बहुत से फ़ज़ाइल हैं, लेकिन एक फजीलत ऐसी है, और कोई फजीलत भी ना हो तो उमर फ़ारूक की वो फजीलत सब फजीलतों के ऊपर है कि लव कान अबादी नबीयुन लकान उमर, मेरे बाद कोई नबी होते तो हज़रत उमर होते, ये सब फजीलतों पर भारी है। हज़रत मौलाना का ये तहफ़्फ़ुज़ ख़त्मे नबूवत का कारनामा तमाम कारनामों पर भारी है। अल्लाह अकबर, कल फरमाया कि ज़िंदगी में पहली बार आज अदालत में आया हूँ, ज़िंदगी में पहली बार, 72 साल उम्र है लेकिन ख़त्मे नबूवत के लिए आज आपके सामने रोस्टम पर ठहरा हूँ। मैंने कहा दुनिया अदालतें जाती है करप्शन के केसेस में, हमारी क़यादत को रब ने अदालत भेजा है रसूलुल्लाह की वकालत के तौर। तो बहरहाल इस यकजहती पे मैं मुल्क की तमाम सियासी मजहबी जमातें, जिन जिन लोगों ने इसमें किरदार अदा किया, हज़रत शेखुल इस्लाम दामत बरकातुम, कायद जमीयत दामत बरकातुम, तमाम मसालिक के उलमा, इन सब को मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ, और चीफ जस्टिस साहब को कहता हूँ आपने अपनी आखरत को दुरुस्त कर लिया, हमारा आपसे इख्तलाफ था इस बात पर, आपने उस बात को वापस ले लिया, हमारा किसी किस्म का कोई अब इख्तलाफ नहीं है। हम कबल भी ग़ुलामी रसूल में थे, हम आज भी ग़ुलामी रसूल में हूँ। योम तशक्कुर के तौर पर आप सब हजरात को इस दिन की मुबारकबाद भी हो, इस फ़ैसले की मुबारकबाद भी हो। अल्लाह ताला हमारे मुल्क में अकायद इस्लामिया का तहफ़्फ़ुज़ फरमाए, अकीदा ख़त्म नबूवत का तहफ़्फ़ुज़ फरमाए, और इसके लिए काम करने वालों की दिन रात अल्लाह ताला इनकी इनकी नस्लों की हिफाजत फरमाए। अकूल कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह व आख़िरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।